नेचर के कुछ ऐसे हीरोज जिनके बिना हम इंसानों को धरती पर रहना काफी मुश्किल है। नंबर 2 वल्चर्स। ये हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंट है कि इनकी घटती पॉपुलेशन की वजह से अब तक 5 लाख लोगों की जान जा चुकी है। क्योंकि जब भी कोई जानवर मरता है तो उसकी बॉडी को डिकम्पोज होने में काफी समय लगता है। इस दौरान उनकी बॉडी से निकलने वाले बैक्टीरिया चूहे और डॉग्स के थ्रू हम तक भी पहुंच सकते हैं। लेकिन अब एंट्री होती है वल्चर्स की। ये अपने पेट में मौजूद एसिड की वजह से कितने भी सड़े एनिमल को आसानी से पचा लेते हैं और कई तरह के वायरस को फैलने से पहले ही रोक देते हैं। नंबर 1, आपने इन कीड़ों को इस तरह की गेंद को ले जाते हुए तो जरूर देखा होगा। दरअसल ये बीटल्स इन बॉल्स को अपने घर में ले जाकर छोड़ देते हैं और यह बॉल कुछ समय बाद एक पदार्थ बनाते हैं जिसे ह्यूमस कहते हैं, जो कि प्लांट्स और मिट्टी के लिए तो सुपर फूड होता है। अगर वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।